भाई मेरा मानना तो यह है कि खुद की औकात होगी तो कदर करेगी दुनिया, वरना किसी के दाएं बाएं खड़े होने से किरदार ऊंचे नहीं होते। भाई मेरा मानना तो यह है कि खुद की औकात होगी तो कदर करेगी दुनिया, वरना किसी के दाएं बाएं खड़े होने से किरदार ऊंचे नहीं होते। भाई मेरा मानना तो यह है कि खुद की औकात होगी तो कदर करेगी दुनिया, वरना किसी के